भूल जाएंगे आप सारा कुछ। स्पॉन्सर अरंग केल जाते हुए पहला चश्मा है। इधर चश्मा क्या इधर का माहौल है, भूल जाएंगे आप सारा कुछ। लेकिन यहाँ आते हुए आपको रात मुस्तकीम से गुजरना पड़ता है। स्पॉन्सर मुस्तफा साहिब, और इन्हें बहुत सर्दी लग रही है। तो आगे हम चलते हैं, आगे और भी कुछ आएगा तो कुछ देखते हैं। नहीं जी, फाइनली 1.5 घंटे की हाइकिंग के बाद इस जगह पे पहुंचे, अरंग केल। चारों तरफ बर्फपोश पहाड़ है।